सैमसंग की 40 इंच का टीवी था। इसकी पावर सप्लाई ख़राब थी। मैंने सर के घर पे ही कर दिया है ठीक, बिल्कुल ओके कर दिया है। इसमें पावर सप्लाई मैंने चेंज ही कर दी है। ख़राब वाली पावर सप्लाई है, मैंने वाली चेंज कर दी है इसमें। अब ये फाइनल ओके चल गया है। ये 40 इंच है, ये चल गया ओके। स्मार्ट सैमसंग 40 इंच। लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए। LED LCD स्मार्ट टीवी किसी भाई को कराना हो तो कॉल कीजिएगा। थैंक यू, धन्यवाद। ये सर के घर पे किया है मैंने आज। अभी ओके फाइनल। थैंक यू, धन्यवाद।